हेलो दोस्तों, ये हमारी फ्राई मशीन की दुकान। यहाँ पर रिपेयरिंग का भी काम किया जाता है। ये मेरा छोटा भाई, ये आपको यहाँ पे भी एक से एक नई मशीन मिल जाएंगी, एक अच्छे रेट में, बढ़िया रेट में। यहाँ पे सेकंड हैंड मशीन भी लेन देन होता रहता है। यहाँ पे आप पैरदान, पट्टा मशीन और भी रिपेयरिंग का काफ़ी सामान उचित रेटों पर मिलता है। हमारे इस दुकान का एड्रेस नियर यूनियन बैंक के पास, गोवर्धन, मथुरा। आप यहाँ पे आके एक से एक मशीन देख सकते हैं।